पश्चिम बंगाल के तटीय इलाकों में चक्रवाती तूफान अम्फान का असर दिखना शुरू हो गया है। ईस्ट मिदनापुर के दीघा में समुद्र में ऊंची ऊंची लहरें और तूफानी हवाएं चलनी शुरू हो गई हैं। अम्फान पश्चिम बंगाल के दीघा और बांग्लादेश के हटिया द्वीप से ही टकराने वाला है। तूफान के आने से पहले की तस्वीरें ही साफ बयां कर रही हैं कि ये चक्रवात कितनी बड़ी तबाही लेकर आने वाला है। इस दौरान डिजास्टर मैनेजमेंट ग्रुप से जुड़े लोग आम लोगों को आगाह कर रहे हैं कि किसी भी हाल में वो अपने घरों के अंदर ही रहें। पश्चिम बंगाल के तटीय इलाकों में एनडीआरएफ की कई टीमों को तैनात किया गया है। इधर पड़ोसी राज्य ओडिशा में भी अम्फान के असर का ट्रेलर दिखना शुरू हो चुका है। ये तस्वीरें ओडिशा के बालासोर के चांदीपुर बीच की हैं, जहां तूफानी हवाएं लगातार चल रही हैं और बारिश के बीच समुद्र की लहरें भी उफान मार रही हैं। वहीं ओडिशा के पारादीप में तूफान के असर से 82 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चल रही हैं। इस बीच थोड़ी राहत की खबर ये आई है कि चक्रवाती तूफान अम्फान पश्चिम मध्य बंगाल की खाड़ी के ऊपर थोड़ा कमजोर होकर अब सुपर साइक्लोन से अत्यंत भीषण चक्रवाती तूफान में तब्दील हो गया है। लेकिन फिर भी इससे पश्चिम बंगाल और ओडिशा के तटीय इलाकों में भारी तबाही की आशंका है। इस तूफान के आज दोपहर बाद या शाम तक तट से टकराने की संभावना है। सब्सक्राइब कीजिए दी पॉलिटिकल ऑप्टिक्स यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाइए देश दुनिया की ताज़ा खबरें सबसे पहले देखने के लिए।